सो हेलो गाइस, आज हमारे यहाँ आ गए हैं फ्रिज बनाने हमारे दुकान पे और देखते हैं अंकल क्या करते हैं। ये देखिए फ्रिज का काम चालू हो गया है, खोल दिया है फ्रिज को और देखने लगे वायरिंग थोड़ा कुछ मीटर लगा दिए हैं, टेस्टर है। उसके बाद ये पाइप को वेल्डिंग करके इसमें गैस भरेंगे। अभी शायद गैस कम हो गया है, कुछ लिक्विड भी ख़राब है बता रहे हैं, देखते हैं क्या होता है फिर। तो मीटर लगाए हैं, अभी गैस चेक कर रहे हैं। आई थिंक गैस भरेंगे भी शायद अभी। उसके बाद ये अंकल जी ने लगा दिया गैस वाला टैंक, भरेंगे अभी गैस। सीएफसी गैस होता है इसमें गाइस, और ये हो गया फिनिश।